काफी दिनों से खांसी आ रही थी और जुकाम भी होता है, तो मेरे पास ये पर्ची होती है तो मैं सोचता हूँ क्यों ना दवाई ले ली जाए। तो क्या था, तैयार होकर पुरानी पर्ची लेकर मैं निकल जाता हूँ डॉक्टर के पास। एक डिस्पेंसरी की पर्ची है जिसमें पता नहीं किस लैंग्वेज में दवाइयाँ लिखी हुई हैं। खैर डॉक्टर को पता होता है कि क्या लिखा है। थोड़ी देर चलने के बाद मैं पहुंच जाता हूँ डिस्पेंसरी। यहाँ आकर मुझे वेट करना पड़ता है। ये डिस्पेंसरी है जहाँ से मुझे दवाइयाँ मिलेंगी। फाइनली दवाइयाँ मिल जाती है, जिसमें ये पिंक वाला खांसी का है और ये गोलियां जुकाम की है, जिन्हें मैं लेकर आ जाता हूँ घर। लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना।